कि आप भी बनाना चाहते हैं प्रोटीन और एनर्जी से भरपूर नाश्ता, तो ये मूंग दाल का डोसा जरूर बनाएं। इसके लिए 1 कप मूंग दाल, आधा कप चावल को 4 से 5 घंटे के लिए भिगो दिया था। अब इसे मिक्सर जार में डाल दें। साथ में डालेंगे उबले हुए पालक की पत्तियां, 7 से 8 कड़ी पत्ता, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, टेस्ट के अनुसार नमक, 4 से 5 हरी मिर्च, 2 से 3 चम्मच सूजी डालकर इसका फाइन पेस्ट बना लेना है। बैटर तैयार है। अब गैस पर तवा रखकर 1.5 बड़े चम्मच हम बैटर डालेंगे ऊपर और इसको इस तरीके से फैला लेंगे पूरे तवे पर। अब इसके ऊपर हमें डालना है बटर और थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा चाट मसाला और इसे फैला देंगे पूरे डोसे पर। अब डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, गाजर, शिमला मिर्च ग्रेट करके, पनीर डाल देंगे, हरी धनिया डाल देंगे। डोसा भी नीचे से एकदम क्रिस्पी हो चुका है। अब फोल्ड कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे हरी चटनी या सॉस के साथ। तो बहुत ही हेल्दी, टेस्टी, प्रोटीन से भरा डोसा बनकर तैयार है।